बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। आज हम जा रहे हैं प्रेस क्लब कसूर की बोनफायर और बारबेक्यू पार्टी पर। तो वहाँ चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस तरह वो साफ़ी जो है हमारे भाई वो किस तरह वो सेलिब्रेट कर रहे हैं और कैसे एंजॉय करते हैं और उनकी बातें भी सुनवाते हैं और आपको दिखाते भी हैं। तो इंशाल्लाह आज पहुँचते हैं वहाँ पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस वक्त हम लोग मौजूद हैं प्रेस क्लब कसूर में, जहाँ पे न्यू ईयर नाइट के हवाले से एक सेलिब्रेशन रखी गई है। क्योंकि लास्ट नाइट में बहुत ज्यादा लोग एंगेज होते हैं अपनी फैमिलीज के साथ, दोस्तों के साथ, इसलिए प्रेस क्लब की जो अरकान है उन्होंने एक गेट टुगेदर रखा है। इस गेट टुगेदर में बोन फायर का बहुत ज्यादा इंतजाम किया गया, उसके साथ जो बारबेक्यू है, और सेकेंडली जिसके ऑर्गेनाइजर हैं जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, जिनमें तारिक जाट साहब हैं, फजल हुसैन भुट्टा साहब हैं, अजमल शाह साहब हैं, आदम खोखर साहब हैं, और अदर दूसरे जो दोस्त हैं, उन लोगों ने सारा ये ऑर्गेनाइज किया। मैं एक सुजेस्ट ये करूंगा, जो भी सीनियर हैं उनसे ये गुजारिश करूंगा कि ऐसे इवेंट को कंटिन्यूसली करना चाहिए। मिनिमम वंस अ मंथ जरूर होना चाहिए, इससे ज्यादा नहीं करना चाहिए, डिले नहीं करना चाहिए। क्योंकि डिलेइंग टैक्टिक्स में जो पैरेलल आपके जो कुव्वतें चल रही थी हैं, वो उनको मुख्तलिफ मौका मिल जाता है चीजों को डिस्टर्ब करने के लिए। मेरी ये हम्बल सबमिशन यही है कि इस चीज को ना कंटिन्यू करना चाहिए। प्रेस क्लब की तारीख में जो चंद इवेंट हुए हैं, उनमें एक इवेंट ऐसा ये है कि जिसमें जाके ऐसा ऑर्गेनाइज्ड इवेंट हुआ है। और खाने के वाले से ये कहूँ, खाना वाफर मिकदार में मौजूद है, और जो टेम्परेचर है, वैसे तो कसूर शहर में इस वक्त तकरीबन 6 और 7 के दरमियान टेम्परेचर है, लेकिन इस वक्त आप देख सकते हैं कि मुझे पसीना आ रहा है। इस हद तक ये टेम्परेचर राइज किया हुआ है, बहुत इंजॉयमेंट हो रही है। अल्लाह करे ये साथ इसी तरह चलता रहे। आप लोग दुआ में याद रखिएगा। एक तकरीब हो रही है बोनफायर की, उसमें जाकिर खान साहब बिलखसूस अपने घर पे झिड़कियां खा गए भी इस वक्त यहाँ पे बैठे हुए हैं, घर नहीं गए। ये इनकी बड़ी दिलेरी और जिद्दत दिलेरी है, बल्कि मैं कहूँगा। इधर नवाज करीमी साहब है, ये वैसे तो रात को जागने वाले हैं, सुबह सोने वाले हैं, और बाबा जी के शाना खड़े हैं। बाबा जी भी करीमी साहब का पीछा नहीं छोड़ते किसी भी वक्त। बड़ा जबरदस्त इवेंट है। बाबा जी की क़यादत में फजल भुट्टा साहब, सलीम बलोच साहब, तारिक जाट साहब और दीगर सहाफ़ियों की क़यादत में जो आज खूबसूरत प्रोग्राम है, और ऐसे प्रोग्राम पहले कभी हुआ करते थे, तो आज ये प्रोग्राम रखा गया। उम्मीद करते हैं आइंदा भी ऐसे प्रोग्राम किए जाएंगे और प्रेस क्लब की रौनकें जो हैं वो बहाल की जाएंगी। नहीं अपने नहीं फैसल बाबा ही मैं पाना बाबा यार तेनू किधरों खतरा पै गया यार। आयो डॉक्टर साहब, चलो सीम भट्टी साहब केक नोच फरमा रहे हैं जी। हैप्पी न्यू ईयर। थैंक यू। ये देखिए जी, केक कटिंग सेरेमनी के बाद अब खाने का सिलसिला जारी है।
बालन भी खुआ दिए यंगस्टर्स और तमाम लोग बैठ कर जो न्यू ईयर की सेलिब्रेशन वो कर रहे हैं, सिर्फ इस टिकटॉक का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे ही रात के 12 बजे और वो उस एंजॉयमेंट को मुकम्मल करें। इन्होंने आतिशबाजी का भी इंतजाम किया हुआ है, उसके साथ जो बॉन फायर चल रहा है, बारबेक्यू का इंतजाम है और मुख्तलिफ इवेंट्स और इस तरह गायकी का भी मुख्तलिफ छोटे सेशन चल रहे थे। सेशन में दो से एक दूसरे को, क्योंकि प्रोफेशनल तो है नहीं, वैसे दोस्त होते हुए उन्हें ये सारे गेट टुगेदर को बहुत मेमोरेबल बना रहे हैं। तो यहाँ पर ये भी बताना चाहूँगा कि एक तरफ तो लाइव बारबेक्यू का इंतजाम कर रहे हैं और उसके साथ जो इस वक्त कसूर टेम्परेचर है तकरीबन 5 to 6 सेल्सियस टेम्परेचर है। लेकिन इस वक्त जहाँ पर मैं मौजूद हूँ आप महसूस कर सकते हैं इस वक्त बहुत ज़्यादा यहाँ पर टेम्परेचर राइज हुआ है। राइज होने की वजह सिर्फ यही है क्योंकि सर्द रातों में जो बॉन फायर है उसका एक अपना ही मज़ा है। बॉन फायर के साथ साथ जो बारबेक्यू है उस मज़े को दुबारा कर देता है। जी, यहाँ पर नहायत सीनियर टीम काफी मौजूद है और हमारे साथ मौजूद है बाबा खातम अली खोकर साहब जो नहायत हमारे सीनियर टीम है और सरपंच आला इनसे जानते हैं कि ऐसी किसी की बात होनी चाहिए और इनके क्या क्या नए जो आने वाले साथी हों उनके क्या क्या इनसे वो फायदा आज नए साल की आमद है और मेरे ख्याल आज 29 है, दूसरी बात नया साल आ जाएगा और आज की शाम जो है प्रेस क्लब के जूनियर और सीनियर साथियों के नाम ही है और आज का ये अलाव बता रहा है कि ये सर्दी और दोस्तों का ये जज्बा ये बहुत खूबसूरत अंदाज से ये तकरीब का इनकार है और ऐसी तकरीब गाहे बगाहे होनी चाहिए ताकि जूनियर और सीनियर का रास्ता जो है वो कायम रहे। ये भी हमारे बाबा खातम अली खोकर साहब नहायत ही सीनियर टीम और हमारे साथी जो है वो सीनियर साथी है बाबा अब्दुर्रहमान साहब, उनसे जानते हैं। यही कहूँगी इनसे मोहब्बतें भी बढ़ती और आपस में बैठ के साफ जो मसाइल उनके ये ऐसे ही होने चाहिए।